कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। तो मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल सुषमा पहाड़ी ब्लॉग पे। तो फ्रेंड्स हम बैठे हैं बाहर, ये देखिए आग सेक रहे हैं। कहाँ है आग? वो दिख नहीं रही है, आग दिख नहीं रही है, ये जो रही। और देखिए हम सब हो गए हैं बीमार। मैं ठीक बचाऊं, मैं ठीक हूँ। हसनी को भी लगी है खांसी और मेरे को भी लगी है खांसी। मेरे को तो दिखा। ये देखिए इधर बैठे हैं मम्मी। और ये देखिए पूर्व भी बच्चा है एक ठीक हमारे घर में, और सब हो गए हैं बीमार, है ना। पापा भी दादा भी। अम्मा भी हैं वैसे तो। ये देखिए ये जलाई है आग और हम सेक रहे हैं इधर आग। मैंने अभी कपड़े धोए हैं, देखिए बहुत सारे। 4 मेंबर है, मम्मा, दीदी, पापा, दादा। बहुत ज़्यादा खांसी लगी अस्मी को तो। मेरी खांसी चली गई है। दवाई से भी आराम नहीं हो रहा है इसको तो। मुंह लट्ठी पा ले मुंह। मम्मा को बहुत ज़्यादा खांसी लगी है भाई। पकड़ दे मत तो। ऐसी खांसी लगी है मम्मा को, बस मैं ही बचाऊं ठीक। मैं बचाऊं ठीक और हम बच्चे ठीक है। खांसी आने वाली थी अभी। ये देखिए मम्मा का मुंह लाल हो गया। बहुत ज़्यादा खांसी लगी है, आवाज़ भी चेंज हो गई है देखो। हाँ, आवाज़ भी चेंज हो। ये देखिए दीदी खांस रही है जोर जोर से। पकड़ो पकड़ो मम्मा लो पकड़ो। तो गाइस बहुत ज़्यादा ठंड है और हम सेक रहे हैं आग। कपड़े वगैरह हो गए हैं मेरे, कपड़े मैंने धो लिए। बांद्रा गुख हो रहता है। ये भी निकालता से बैंडेड। तो जा बना। तो इसके बाद हम फिर लकड़ियां भी उठाएंगे। चलो जाओ जल्दी से। हे भगवान, बुरा ना। तो गाइज आप भी बताना कमेंट में कि खांसी का क्या उपाय है, कोई घरेलू उपाय बताना सब। दवाई तो बहुत ज़्यादा हो गई है, दवाई तो रोज़ ही खाते हैं, दवाई से तो पड़ नहीं रहा है फर्क। तो अगर कोई घरेलू उपाय होगा तो वो बताना कमेंट में, वो वाला इलाज करेंगे। फिर काढ़ा भी हो गया है, मुलट्ठी भी हो गई है, ये सब हो गया पर खांसी नहीं गई यार। थूकी देवा मियां मनिया जो रखे। आपको आज का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा है। देखिए आज का मौसम, अब तो बारिश हो भी जाए तब भी अच्छा है, क्योंकि ये जो सूखे कोहरे आ रहे हैं ना, तो इनसे थोड़ा सा निजात मिल जाएगी। जब आप तो बीमार हो, आपको बारिश की इतनी जल्दी क्या है? बारिश की जल्दी है, अगर बारिश नहीं पड़ेगी तो घास वगैरह नहीं हो रहा है पशुओं को। फिर घास हो जाएगी, बारिश होगी तो फिर घास भी बढ़ेगी और ठंड भी खत्म हो जाती है उससे। ये पूरब की गंगा गंगा इसको भी लग रही है हवा, उठ गई। ठंडी लग रही है इसको भी। हाँ है, नहीं रहने दे, पहनाया है इसको एक। खोल ली देने से ना। ये देख, ये देखिए आज का मौसम बहुत अच्छा है। ये देखिए पूरब, और ये है हमारी गाय। गाय क्या कर रही है? गाय खा रही है घास। ये देखिए ये मारने लग जाती है। बहुत ठंडी हवा लग रही है, पूरब ऐसा लग रहा है कहीं बारिश हो गई है। है ना। पानी भी है घुमा। ये है लकड़ियाँ, इनको उठाएंगे हम अंदर
अंदर क्योंकि बारिश आने वाली है तो ये सूख गई है, तो फिर नहीं तो ये बारिश से भीग जाती है। और इनको रख देंगे हम अंदर, नहीं तो ये भीग जाएंगी फिर बारिश से। तो हम इनको फटाफट से उठा लेते हैं। मैं बनाने जा रही हूँ चाय। तो अब चाय पीने का मन है, तो ठंड है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो इसलिए मैं बना रही हूँ चाय। और ये देखिए अस्मी बना रही है मैगी। मैगा नहीं, मैगी। मैगा क्या होता है? पकड़। अब अस्मी दवाई खा रही है। देखिए अस्मी की दवाई का टाइम हो गया है, अभी मैंने भी खानी है दवाई। और कितनी दवाई है? एक सारी है, एक आधी है। ये किसकी दवाई है? इसकी दवाई तो कड़वी है, पीड़े मारी ना भाई बहुआ डरे। ये किसकी दवाई है? दवाइयाँ कड़वी होती है तब मीठी होती है। ये किसकी दवाई है? दीदी की है ये। नहीं मामा, किस चीज? नहीं फिर किस चीज की दवाई है? गच्चक नहीं खाएगी तू, रहने दे। गच्चक, गच्चक से ज्यादा लगेगी। तो गिलास लाना था तूने, ऐसे कैसे खानी बोतल से? जल्दी खा, जल्दी जल्दी। हवा लग जाती है इसको, जल्दी। फंस गई मेरे। पानी तो गिलास लाना था अंदर से। ये देखिए अब खा रहे हैं हम गच्चक। अस्मी खा रही है दवाई, तो हम खा रहे हैं गच्चक। हाँ? तो पानी पी, पानी पी। और नखरे कर नहीं है। और अच्छा, अरे वो दिख रही है ना।